નમસ્કાર ધોરણ આઠ ના વહેલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે આ વિડીયો લેક્ચરની અંદર તમારું ગુજરાત સરકાર દ્વારા જે સ્વ અધ્યયન પોથી આપવામાં આવેલી છે તેમાં ભાગ નંબર બીજો આ ભાગ નંબર બીજામાં હિન્દી વિષયનો પાઠ ચોથો છે ઉઠો ધરા કે અમર સપૂતો એમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આ વિડીયો લેક્ચરમાં જોવાનું છે તો ચાલો મિત્રો શરૂઆત કરીએ તે પહેલાં નાનકડી વાત કરી દઈએ નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર એક પ્લે લિસ્ટની લિંક આપેલી છે ત્યાંથી તમે ભાગ પહેલો બીજો અને ભાગ ત્રીજો ત્રણેયમાં આવતા વિષયોના તમામ સોલ્યુશન મેળવી શકો છો तो चलो मित्रों जो प्रश्न नंबर से निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए तो जेमा पहलू से नई प्रांत है नई बात है नई किरण है ज्योति नई नई उमंगे नई तरंगे नई आस है सास नई तो आ पंक्ति नो भावार्थ हाँ कि यह पंक्तियां स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद के भारत की नई सुबह का वर्णन करती है कवि कहते हैं कि अब नई एक नई सुबह आ गई है जिसमें सब कुछ नया है नई बातें नई किरणें नया प्रकाश नई आशाएं नई उमंगें और नई ऊर्जा यह सब एक नई और स्वतंत्र भारत के निर्माण की ओर इशारा करता है बीजू से सरस्वती का पावन मंदिर शुभ संपत्ति तुम्हारी है तुम में से हर बालक इसका रक्षक और पुजारी है इन पंक्तियों में कवि बच्चों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि शिक्षा का मंदिर विद्यालय ज्ञान की देवी सरस्वती का पवित्र स्थान है और यह तुम्हारी सबसे बड़ी और शुभ संपत्ति है। इस मंदिर की रक्षा करना और ज्ञान प्राप्त करना प्राप्त करके इसे पूजना हर एक बच्चे का कर्तव्य है प्रश्न का उत्तर दीजिए डाल-डाल पर बैठे भी हक कुछ नहीं सवेरों में गाते हैं, स्वरों में गाते हैं। का अर्थ अपने शब्दों में लिखे तो इस पंक्ति का अर्थ है कि स्वतंत्रता के बाद जैसे पक्षी डालियों पर बैठकर नए और मधुर स्वरों में चहचहाते हैं उसी प्रकार स्वतंत्र भारत में लोग भी खुशियां और उत्सव से भरे हुए हैं। यह नई आजादी की खुशी और नई आशाओं का प्रतीक है जहाँ हर कोई अपने मन की बात खुलकर व्यक्त कर सकता है बीजू से हमें रक्षक और पुजारी बनकर क्या करना है देश के सपूतों को कवि कहते हैं कि हमारा देश सरस्वती का पावन मंदिर है सभी प्रकार की विद्याएं तुम्हारी शुभ संपत्ति है तुम में से प्रत्येक बार विद्या मंदिर का रक्षक और पुजारी है नई युग का आवाहन करना है और तुम है इस पावन मंदिर की रक्षा करनी है त्रिजु कवि ने देश के सपूतों को क्या संदेश दिया है तो नए देश के सपूत को कवि ने नए देश के सपूत को संदेश देते हुए कहते हैं कि अब हमारा देश स्वतंत्र हो चुका है अब तुम्हें देश का नव निर्माण करना है स्वतंत्रता का लाभ जन जन तक पहुंचाना है देश के लोगों को तुम्हें जो बड़ी बड़ी आशाएं हैं उन्हें तुम्हें पूरी करना है तुम्हें लोगों में नई प्राण पूर्ण है देश का पिछड़ापन दूर करना है इस प्रकार कवि ने सपूतों को देश का निर्माण करने का संदेश दिया है चौथु कवि का कवि नया राग कहाँ भरने के लिए कहते हैं तो कवि ने नया राग स्वतंत्र हुए देश के लोगों के लिए नई युग युग आया है इस नई युग की वीणा में नए राग भरने को कहा है क्योंकि आज हमारा देश गुलामी से आज़ाद हुआ है और स्वतंत्रता के गीत चारों ओर लहराने के लिए स्वतंत्रता की वीणा में नए राग भरने के लिए कहा है પ્રશ્ન નંબર ત્રણ છે પ્રશ્ન પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજે દેશ કે નવનિર્માણ કે લીએ આપ ક્યાં ક્યાં કરના ચાહેગે તો મિત્રો હવે આપણે અહીંથી ધીમે ધીમે સ્ક્રોલ કરતા જઈશું જે તમારે જોતું જવાનું છે અને સાથે સાથે તમારે આપણી ચેનલને સબસ્ક્રાઈબ પણ કરી દેવાની છે અને જો વિડીયો લેક્ચર તમને ઉપયોગી નીવડે તો પ્લીઝ લાઈક પણ કરી દેવાનો છે તો હવે આપણે ધીમે ધીમે સ્ક્રોલ કરતા જઈએ